हेलो सर। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग सर। और सर कैसा है आप? कल पिछले बार मैं आपको किया था। हाँ अभी बढ़िया है। अभी बढ़िया। सर आपको क्या हुआ है? मेरा गर्दन डिसलोकेट हो गया। डिसलोकेट मैंने क्या मूव नहीं कर पा रहा? इधर ऐसे नहीं हो पा रहा है और इधर भी ऐसा नहीं हो पा रहा है। ये कब से हो रहा है? 6-7 महीना लगभग। 7 महीना हो गया। हाँ। तो कहीं गिर गए थे क्या? नहीं कहीं गिरे नहीं, कोई कहीं गिरे? एक्सीडेंटल कुछ नहीं। तो शायद आपने मोबाइल ऐसे रख करके गाड़ी उड़ी चलाते हैं क्या? ज्यादा तो कंधे में नहीं, ऐसे थोड़ा दबा दिन के? चलाए लेकिन उतना देर भी नहीं हुआ। एक आध दो बार इमरजेंसी कॉल उठाए लेकिन पता नहीं उसमें हुआ होगा तो हुआ। इसी की वजह से आपको हुआ है। दरअसल ऐसे करके गर्दन जब चलाते हैं ना तो हम लोग का सर्वाइकल में C3 C4 C5 C6 C7 इतना पूरा एक ही साथ जो है स्ट्रेच होता है, जिसके वजह से ये वाला पेन आता है। हाँ, किसी किसी को तो माथा भी घूमता है, बोलता मेरे को मेरा माथा घूमते ही रहता है हर वक्त, जैसे गिर जाएंगे। बीच बीच में माथा एक आध दो बार झटका जैसा देता है। बस उसी के लिए हो रहा है। वो आपका हिला हुआ है और कुछ नहीं, बाद बाकी आपका ठीक ही है सब कुछ। वो चीज़ आप बंद कर दीजिए। और बात कुछ चलते हुए कुछ माथा घूमता है जो बोल रहे हैं, खाते वक्त भी माथा घूमता है क्या? खाते वक्त माथा घूमता नहीं। जब सो के उठते हैं तभी सो के उठते हैं तब नहीं, मतलब जैसे कभी ऐसा कभी मैंने बैठे हुए हैं। हाँ। उठे अचानक से तो लगता है। हाँ। ऐसा हुआ, लेकिन सो के उठते मैंने बैठ के खड़े हुए तो माथा थोड़ा कभी कभी झटका मारता। अच्छा, बस यही है। बस यही। हेलो, मैं कायरोप्रैक्टर विप्लव कुमार। व्यूअर्स, इनका केस हिस्ट्री सुने। एक्चुअली क्या होता है आजकल, हर एक कोई गाड़ी पे 2 व्हीलर हो या 4 व्हीलर हो, चलाते वक्त कंधे में अपना दबा करके जो है बात करते हुए चलता है मोबाइल को, जो कि काफ़ी रॉन्ग पोस्चर में आता है। और जिनकी वजह से वही पोस्चर ना ठीक रहने की वजह से इनको भी वही प्रॉब्लम आया है। तो फिलहाल मैं इनको सेट करने का कोशिश करता हूँ। आप क्या दुर्गापुर में ही रहते हैं? वेस्ट बंगाल दुर्गापुर में? वेस्ट बंगाल दुर्गापुर। आप दुर्गापुर में रहते हैं, ठीक है। आप सो जाइए, मेरा और माथा कीजिए, इधर माथा कीजिए, उधर पैर कर, इधर माथा। हाँ। इनका जो है सर्वाइकल एरिया काफ़ी जाम है, काफ़ी जाम है। लूज रखिएगा, एकदम हल्का छोड़ दीजिए, लूज छोड़ दीजिए, लूज। लूज छोड़ दीजिए, एकदम लूज, लूज छोड़ दीजिए, लूज छोड़ दीजिए। आप क्या हो रहा है? कान में लग रहा है। कान में लग रहा है, अच्छा ठीक है। ध्यान दबा के रखिए। हो गया लूज। लूज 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 लूज। आप कुछ मत करो। इसको यहाँ रखिए। ये पैर फोल्ड कीजिए। ऐसे? हाँ बस। माथा सीधा रखिएगा। ऐसे ही रखेंगे तो माथा सीधा सीधा सीधा। हाँ, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। अब पेट की बल लेट जाइए। यहाँ पर पेन हो रहा है अभी? हल्का हल्का। हल्का ये जगह, हल्का यहाँ थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। ये जगह, ज़्यादा हो रहा है। ये जगह, अच्छा। यहाँ थोड़ा डिसबल्स है। ये जगह हल्का हो रहा है। ये सब जगह नहीं है, ये सब हो जाए। ये हो रहा है हल्का हल्का हल्का, ठीक है।
ये जाने दीजिए, आने दीजिए, आने दीजिए, छोड़ दीजिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, शाबाश, और एक बार, और एक बार, और एक बार, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर और एक बार, और एक बार, और एक बार, और एक बार। इधर का नस पे ये जा रही है, इधर का नस पे ये वाला खींच रहा है, ये पूरा खींच रहा है। हाँ। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, ठीक ठीक सीधा लेट जाओ, काम कीजिए तो इनका कंधा दोनों दबा के पकड़ो। हाँ हाँ हाँ, लंबा सांस लीजिए, हाँ लंबा सांस, ऐसे छोड़िए, हाँ बस, लंबा सांस, ऐसे छोड़िए, और एक बार, और एक बार, घुटने में कोई प्रॉब्लम तो? घुटना कभी कभी थोड़ा हल्का दर्द होता कौन है। कौन घुटना में? लेफ्ट राइट दोनों हल्का हल्का, कभी कभी। ठीक ठीक है, मैं दो ऐसा मैंने ये नहीं। हाँ ठीक है। अच्छा इधर फोल्ड कीजिए, फोल्ड कीजिए, शाबाश, लूज रखिए, इधर फोल्ड कीजिए, लूज रखिए, लूज लूज, मेरा और घूमिए, मेरा और घूमिए, मेरा और घूमिए, ऐसे हाँ बस, शाबाश, और पूरा घूम जाए पूरा। हाँ, बस बस बस, बस ये पर लॉक ऐसे। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए और जाने दीजिए, और एक बार, और सामने जाओ। हाँ लॉक रखिए, लॉक रखिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, इसको लॉक रखिए, लॉक छोड़िए, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जाने, हो गया। ये हाथ ले लीजिए यहाँ, इसको पकड़िए, लंबा सांस, हो गया, यहाँ थोड़ा सा रख लीजिए, बस हो गया। अब थोड़ा सा यहाँ हाथ दीजिए, लंबी सांस,
और एक बार लंबा सांस, और एक बार। कहाँ पर दर्द हो रहा? हाँ, आप कड़ा मत कीजिए, तब दर्द नहीं होगा। कड़ा रखेंगे तो दर्द होगा। लूज रखिए, लूज, लूज। दांत दबा के रखिएगा। लंबा सांस लीजिए, दांत दबा के रखिएगा। लूज। चलिए देखिए, मूव कीजिए, गर्दन आप घूमिए। जिसमें पेन आ रहा था गर्दन घुमा के देखिए। अभी थोड़ा सा हल्का इधर हो रहा है, हल्का इधर भी हो रहा है, हल्का इधर भी हो रहा है। ये दोनों जगह हल्का हल्का हो रहा है। ठीक है, मेरे को और आगे आ जाओ, वहाँ लग सकता है। हाँ हाँ पूरा सेटअप है। हाँ, नहीं थोड़ा सा थोड़ा फर्क बस। बस आप मेरा बॉडी वेट अपने मेरे ऊपर दे दीजिए। हाँ, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। और एक बार इधर एक बार थोड़ा सा क्या हुआ? पूरा ऊपर से नीचे तक खींचा गया। हाँ चल, और एक बार दे, पैर सीधा रखेगा, ये सीधा रखो। यहाँ पर रखो, यहाँ पर आप दोनों हाथ ले आइए। तो छोड़ दीजिए मेरे ऊपर पूरा शरीर, पूरा शरीर छोड़ दीजिए। हाँ, छोड़ दीजिए जी। लंबा सांस छोड़। आप देखा लग रहा है थोड़ा सा फुटा है तो अभी थोड़ा सा दर्द हो रहा है बस। और बाद में जो आपका नेक मूव नहीं कर रहा था, ऐसे घुमा के पूरा आराम से मूव हो रही। बॉडी मत घुमाओ, खाली गर्दन घुमाओ। हाँ, आराम आराम से, आराम आराम से। ठीक है, अभी थोड़ा ठीक है, मतलब थोड़ा पेन है। मैंने गर्दन जो आपका ब्लॉक हो रहा था हाँ। घुमाते वक्त, वो पूरा तो घूम रहा। हाँ ये पूरा भी घूम, हाँ, ये भी पूरा घूम रहा। अभी जो यहाँ पर पेन आप बोल रहे थे घुमाते वक्त, अभी नहीं हो रहा। कैसा हुआ पेन? नहीं, अभी नहीं हो रहा। आप ऐसे ऐसे घुमा के देखिए, पूरा बॉडी को घुमा के मूव करके देखिए। हाँ, जैसे हम लोग फोड़ते हैं कहीं पर चल करके। चल करके तो पहले भी नहीं होता था। नीचे झुक, नीचे झुक। नीचे झुक करके। अभी जैसे ऐसे झुक रहे हैं, हाँ गर्दन ऐसा नीचा किए हैं। हाँ, यहाँ थोड़ा सा अभी भी हो रहा है। ठीक है, कितना 100 में कितना? 70 80 70, हाँ 70 60 आराम। हो गया। हाँ, आराम मिल गया। आराम मिल गया। अभी थोड़ा सा हो रहा है, गर्दन ऊपर उठा रहे तो उतना नहीं लग रहा। अच्छा। थोड़ा नीचे कर रहे तो लग रहा है ना? ठीक है। और एक बार हाँ, थोड़ा दूर से हट जाइए। हाँ, एक ही जगह खड़े रहिएगा। हाँ, छोड़ दीजिए, सभी को छोड़ दीजिए। आने दीजिए, आने दीजिए। अरे बाबा, चल आने दीजिए। हाँ, चलो आने दीजिए, आने दीजिए। छोड़ो, छोड़ो। छोड़ दीजिए। तो सर अभी आपको कैसा लग रहा?
अभी थोड़ा हमको रिलीफ लग रहा है, बहुत ज्यादा रिलीफ लग रहा है। बहुत ज्यादा, मैंने पहले से करने से पहले और करने के बाद ये दोनों में कैसा आपको अनुभव हो रहा है? पहले तो आप 100% 100 टाइम बोल रहे थे आपका पेन है, अब 100 में कितना परसेंट आप? 40% मेरा क्लियर हो गया। 40% मतलब अब बाकी है खाली 40% दर्द है, सिर्फ दर्द तो 60% से ज्यादा ही क्लियर हो गया। तो वो एक्चुअली कुछ मसल पेन है। अभी जो हमने एडजस्ट किया तो आपका बॉडी का मसल पूरा बस वही stiff था, खाली दर्द है बस। तो वो मसल पेन हो रही है, उसके लिए आप थोड़ा आइस पैक लगाइए। ये ऐसा कायरोप्रैक्टिक, इसको कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट बोलते हैं। तो ये पहले आपके साथ कभी हुआ था? ये पहली बार हुआ। पहली बार तो आप कुछ बोलना चाहेंगे आप दोस्तों को या व्यूअर्स को, कुछ मेरे बोलेंगे। यूट्यूब के माध्यम से? बोलेंगे, जरूर बोलेंगे कि आपका कोई भी अगर वीडियो का हम तो सब्सक्राइब करेंगे ही और आगे शेयर भी करेंगे। नहीं, मैंने क्या दोस्तों को क्या बोलना चाहेंगे कि ये ट्रीटमेंट क्या दवा और ये सब के साथ क्या कंपेयर क्या करना चाहेंगे कि दवा से या दवा से ये ट्रीटमेंट नहीं ठीक होगा जब तक इसको फिजिकली एक्सरसाइज नहीं मिलेगा, फिजिकली क्रैकर्स नहीं मिलेगा, ये ठीक नहीं होने वाला। तो व्यूअर्स, इनका कहना है कि मेडिसिन से ज़्यादा ये एक्सरसाइज इनको ज़्यादा अच्छा लगता है। वो होना भी चाहिए, मेडिसिन का वैरायटी साइड इफेक्ट होता है और इसमें कोई साइड इफेक्ट है ही नहीं। तो थैंक यू, ओके।